हेलो गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हो S580 4matic मर्सिडीज़। इसका प्राइस लिस्ट है, 2029 मॉडल है, फुल ऑप्शन है, पैनोरामा है। आप लोग इसका प्राइस लिस्ट भी देख सकते हो। और इसका बैक साइड है, कंडीशन बिल्कुल सी कंडीशन में आया हुआ है। अमेरिकन गाड़ी है। इसका इंटीरियर है, एवरीथिंग ऑल एयरबैग्स ओके है और इलेक्ट्रिक गियर है। इसका बैक साइड है, आप लोग देख सकते हो, फुल ऑप्शन सीटें है। इसका फ्रंट साइड है जो आप लोग देख रहे हो, बस सिर्फ एक बम्पर चाहिए। अभी एक्शन के लिए बिल्कुल रेडी खड़ा है, तो अभी इस पे बोली इसके बाद लगेगा। ये इसका इंजन है, मैं दिखा रहा हूँ। ये इसका बड़ा इंजन है, 8 सिलेंडर है। ऐसा और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल सब्सक्राइब करो कार केयर। थैंक यू फॉर गाइस, सी यू, बाय बाय।